ABCD में टोटल कितने अक्षर होते हैं? कुल कितने अक्षर होते हैं पूरे? 26। वॉवेल कितने होते हैं? कौन कौन से होते हैं? पढ़ के बताओ। बताओ। ए कहाँ बनी है? ई, आई, ओ, यू। वेरी गुड। और आम के अंदर कितने अक्षर लिखे हैं? कितने लिखे हैं? गिन के बताएं। 21। वेरी गुड।